अस्सलामुअलैकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आज का वीडियो है एलेंट्रा 2012 का मॉडल है। गाड़ी नो स्टार्ट है। ओके, नो स्टार्ट है। उसके लिए एलेंट्रा में तो मुझे मालूम है कि एक आपको मैं दिखा देता हूँ अभी वीडियो में। एक रिले अपना एक क्या है, ब्लॉक कुछ नाम है उसका, एक मिनट मैं दिखा देता हूँ कन्फर्म। ये देखो, ये ज़्यादा करके यही ख़राब होता है, ये तो मुझे मालूम है बहुत गाड़ी में, क्योंकि इसके अंदर स्टार्टर रिले है। ओके, इसके अंदर स्टार्टर रिले है। बस अभी आपको मैं लाइव में दिखा देता हूँ कि क्या प्रॉब्लम है। ओके, लाइव में भी दिखा देता हूँ क्या प्रॉब्लम है गाड़ी के अंदर। ये मैंने अभी खोला, ये दूसरे गाड़ी का मैंने चेक करने के लिए डाल दिया। ओके, बस काम नहीं कर रहा है इसके अंदर, क्योंकि ज़्यादा यही प्रॉब्लम होता है। इसमें रिले है, रिले से सप्लाई नहीं आता, इधर स्विच से सप्लाई नहीं आता है। उसके बाद में मैंने आपको दिखाता हूँ, ये है अंदर का फ्यूज़ बॉक्स। इसको भी मैंने खोला। ओके, इसका 1 नंबर फ्यूज़ है। ये देखो, ये ऊपर वाला फ्यूज़ है, ये स्टार्टर का ये है। जब आप चाबी से स्टार्ट करने जाएंगे, चाबी से स्टार्ट करेंगे तो इसके अंदर, इसके ऊपर करंट आता है, स्विच करंट आता है। जैसे स्टार्टर का स्विच करंट आएगा तो इसके ऊपर करंट नहीं आ रहा। तो मैंने अभी आपको, ये मैं खोला हूँ, ये स्विच है पीछे का। इसके अंदर देखो पीला कलर का ये वायर है, मोटा वाला। ये स्टार्टर का, ये इसके अंदर सप्लाई आता है, यहाँ से इस पे आता है। जब स्टार्ट करेंगे तो इसमें आएगा, इधर से इस पे आ जाएगा। तो मैंने अभी डायरेक्ट पे चेक किया। डायरेक्ट पे चेक करने के बाद में इसमें दिया तो स्टार्ट हो रहा है। इस पर मैंने डायरेक्ट करंट दे दिया तो स्टार्ट हो रहा है। ओके, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना चैनल को। ये है गाड़ी, ये आपको स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। देखो, ये स्टार्ट नहीं हो रही है। ओके, स्टार्ट हो रही है? नहीं स्टार्ट हो रही है। ओके, तो आपको मैं डायरेक्ट करके मैं स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। मतलब वीडियो में आपको क्लियरली दिखा देता हूँ कि वो हाँ स्टार्ट हो रही है या नहीं है। ओके, तो देखो, स्विच ऑन रख दिया हूँ। ओके, ये है स्विच का वायर। इसको मैंने यहाँ से ये किया है वीडियो में दिख रहा। ये इसको मैं, ये देखो। ओके, आवाज़ आया, स्टार्ट हो गई गाड़ी, स्टार्ट हो गई, इंजन स्टार्ट हो गया।